हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। और आज मैं मेरे सेंटर गुवाहाटी से हूँ और मेरे पास एक लेडी आई है अनदर स्टेट से। सो जानेंगे, बात करेंगे क्या प्रॉब्लम लेकर आई थी और फिलहाल आज कैसी हैं। सो नमस्ते, क्या नाम है आपका? शर्मिला राय। शर्मिला राय। शर्मिला राय। ओके, कहाँ से आई हैं आप? हम दीमापुर से। ओके, तो यहाँ आई थी जब क्या समस्या लेकर आई थी हमारे दोस्तों को बताइए आप दिल खोलकर अच्छे से। राइट साइड में मेरा स्लिप डिस्क था, तो अभी तो बहुत आराम हो गया। यहाँ से कहाँ दर्द था? दर्द कहाँ था? राइट साइड में था। पैर में था? राइट साइड से नीचे तक चला जाता था। नीचे तक जाता था। कमर में था? कमर में थोड़ा था, पर ये राइट साइड पूरा होता था। मतलब पैर में ज्यादा था? पैर में ज्यादा था। कमर में ये कम राइट था? साइड में। अच्छा, कमर में कम था। ओके। दीमापुर में 15 दिन तक हम थेरेपी किया था, तो और जास्ती हो गया मेरा थेरेपी करने से। ज्यादा हो गया? तो ज़्यादा हो गया, तो 15 दिन थेरेपी करके तो उसके बाद हम यहाँ गुवाहाटी में आपका यहाँ में ऐसा होता बोल के हमारा लड़की बोला, तो हम इधर आए हुए। अभी तो हम पूरा आराम मिल गया अभी मेरा तो। अभी तो ये सब नहीं है, दर्द नहीं है, अभी तो चल भी सकता हूँ। अभी चल सकती हैं? सकते। दर्द कम है? अभी तो दर्द कम है। सच बोल रही हैं? हाँ सच, अभी तो कुछ नहीं है, हमारा पूरा आराम हो गया अभी तो। हाँ, ठीक है। तो ज़्यादा लेट नहीं करेंगे, आपको बोर नहीं करेंगे, आज का वीडियो स्टार्ट करेंगे। और उम्मीद है कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। अगर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आपको नया वीडियो नहीं मिलेगा। सब खुश हैं आप? हम खुश है। सच में? सच में हम खुश है। ओके, तो ऐसा दिखा दीजिए वहाँ पे एक बार। यस, मैडम खुश है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। ठीक है। आपको आज पूरा वीडियो क्लिप देखने नहीं मिलेगा क्योंकि इनको शर्म आता है। ये बोल रही हैं कि इनको कमर वाला पार्ट नहीं दिखाना है, तो बाकी कमर वाला पार्ट हम इस वीडियो में स्किप कर देंगे। लूज por qué? ओके ओके। अब आप चल के देखिए कैसा लग रहा है आपको। तो पूरा आराम है नहीं। आज पूरा आराम भयो मलाई त पुरा। पुरा आराम छ राम। तो नेपाली भाइ बहिनीलाई के भन्नुहुन्छ तपाईँ? भन्छु आउनुहोस् गुवाहाटीमा। म त यो सिफ्ट डिस्क भएर आएको थिएँ। म त पुरा अहिले आराम पाएर रिटर्न दिमापुर जाँदैछु। ना भयो है? भयो। तो बहुत अच्छा लगा वीडियो बनाकर और आई होप आपको पसंद आएगा। सो शेयर कीजिए जितना ज़्यादा हो सके एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। तपाईँ यस्तो गर्नु पर्यो अहिले हाँसेर एकदम।